बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। एज यू नो वी आर स्टडीइंग न्यू सिलेबस मैथमेटिक्स, इट्स बुक टू चैप्टर नंबर थ्री विच इज एक्सपेंशन एंड फैक्टराइजेशन ऑफ क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। टुडे इज अवर लेसन नंबर 15 इन विच वी विल स्टडी फैक्टराइजेशन ऑफ क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। तो लेट्स फर्स्ट लुक व्हाट इज क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। As earlier we have studied that expression is a combination of letters, numbers, symbols and operations. But if an expression is of this type, a quadratic expression is an expression that looks like this: ax square plus bx plus c. Now here letter is x, its maximum power is 2. In this term, maximum power of x is 2, here maximum power of x is 1 and here 0. So if there is an expression and the maximum power of the variable in that expression is 2, then that expression is called quadratic expression, where a, b, c, these are just numbers. A, b, c are numbers and a cannot be equal to 0. If a is 0, then this term will become 0 and there will be no power of x which is 2. What is factorization? Factorization is the process of writing the expression as a product of its factors. Now if this is the quadratic expression, so as factorization is the process of writing an expression as a product of its factors, then quadratic expression ax square plus bx plus c can be factorized as this. So these are two factors of this quadratic expression and we have written these two factors as a product. When there is no sign between two bracket, it means there is multiplication sign, and when we multiply two numbers, the answer is called product. So this is quadratic expression. You will be asked to factorize the quadratic expression of this type. The factorization, we will write this type of expression as a product of its factors. The factors will be like this. There may be a number with x. The method for factoring quadratic expression. There are different steps. If you will follow these steps, then it will be easy to factorize the quadratic expression. If you are given this quadratic expression, ax square plus bx plus c, this is general quadratic expression where there is no number written in place of a, b and c. If this expression is of this type, now here a is 2, b is 7 and c is 3. This is quadratic expression, which is general quadratic expression. This is a particular where we have written numbers with x square, x and at constant term. The first step is to factorize this type of expression, that we will multiply a and c. A is the coefficient of x square and c is the coefficient constant term. We will multiply these two terms to get a number. So देखिए, जब आप इस number और इस number को multiply करेंगे तो answer भी एक number ही होगा ना, जैसा कि इस case में है। जब आप 2 और 3 को multiply करेंगे तो आपके पास एक number आएगा। ये number positive भी हो सकता है और ये number negative भी हो सकता है, depending upon the signs of 2 and 3 और a और c। इस case में क्या होगा, step 1 में हमने 2 को 3 से multiply किया, a और c को multiply किया तो आपके पास plus 6 आ गया। अब इस क्वेश्चन में जो a है आपका वो plus 6 है, वो पॉजिटिव है। नाउ सेकंड स्टेप इज लिस्ट ऑल द फैक्टर्स ऑफ a। ये वाला जो नंबर आपके पास आया है इसके फैक्टर्स लिखने हैं आपने। द सेकंड स्टेप इज फैक्टर्स ऑफ 6 आर 1 एंड 6, 2 एंड 3। ये ऑड पेयर में है, जब 6 को 1 पे डिवाइड करेंगे तो आंसर 6 आएगा, तो 1 मल्टीप्लाइड बाय 6 इज 6। जब 2 को 6 को 2 पे डिवाइड करेंगे तो आंसर 6 आएगा, तो 6 इज इक्वल टू दिस। सो 6 के फैक्टर्स हैं 1, 2, 3 और 6। इस तरह अगर आप लिख लेंगे तो फिर आगे क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाएगा।
Step 2 is this, that you will list all the factors of 6. If you will list the factors in this form, then it will be easy. Step 3 is find 2 factors. अब ये जो factors आपने लिखे हैं, इन में से 2 factors find out करने हैं, वो P और Q हमने यहाँ पे कहा है, जब ये general है, of A that multiply to give A, and add to give B. B देखें क्या है, B is the coefficient of X. इस केस में B क्या है, 7, plus 7 है इस केस में. तो ये जो factors हैं, इन में से हमने 2 ऐसे factors ढूंढने हैं, जिनको multiply करने से आपके पास B, A आए, A क्या है इस केस में, 6, और जिनको add करने से आपके पास 7 आना चाहिए, जो कि B है इस वाले question में. तो इन में से कौन से 2 ऐसे factors हैं जिनको multiply करें तो आपके पास 6 आता है, और जिनको add करें तो आपके पास 7 आता है. देखिए वो आपके पास है, 1 और 6 को multiply करें तो plus 6 आता है, और 1 और 6 को multiply करें तो 7 आता है. 2 और 3 हमें नहीं चाहिए, क्योंकि 2 और 3 को add करेंगे तो 5 आएगा, जबकि यहां पे हमारे पास 7 है. तो इसका मतलब ये 2 फैक्टर्स हैं, 1 और 6, जो हमें चाहिए. अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे कि वी विल रीराइट द मिडिल टर्म विद दोस नंबर्स विद करेक्ट साइंस. ये वाली जो मिडिल टर्म है, इसकी जगह पे हम ये वाले जो 2 फैक्टर्स हैं वो लिखेंगे. ए एक्स स्क्वायर वैसे ही आ जाएगा, सी वैसे ही आ जाएगा, और P एक फैक्टर है और एक Q फैक्टर है, तो Px और Qx इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास ये Bx आ जाएगा. इस केस में देखिए आपके पास 2 फैक्टर्स थे, 1 और 6. जब आप मिडिल टर्म को, when you will rewrite this middle term, so this expression will become 2xk plus 7x plus 3 is equal to 2x2. First term वैसे ही आ जाएगी, middle term को हम break कर लेंगे. middle term को क्या लिखेंगे, 1x plus 6x, x plus 6. 1 जो है अगर कोफिशिएंट है तो वो हम नहीं लिखते, ये आपके पास, और एंड पे 3 आ गई. मिडिल टर्म को आपने दोबारा लिख लिया इस तरह. अब इसमें आप पहली 2 और दूसरी 2 टर्म को फैक्टराइज कर लेंगे. स्टेप 5 है फैक्टर द फर्स्ट 2 एंड लास्ट 2 टर्म्स. पहली 2 और लास्ट 2 टर्म को फैक्टर बना लेंगे. इसमें क्या होगा, इधर पहली 2 में से फैक्टर x कॉमन है, इधर 2x2 plus x है, इधर से x कॉमन आ गया, तो विद इन ब्रैकेट बाकी क्या रह गया, 2x plus 1, और इन दोनों टर्म्स में से क्या कॉमन है, 3 is common in these two terms. So we will write 3 outside the bracket, and within the bracket we will write divide 6x by 3, you will get 2x, and divide 3 by 3, you will get 1. So x 2x plus 1 plus 3 2x plus 1. अगर आपका ये वाला स्टेप सही है, if we have done this correctly, ये वाली फैक्टराइजेशन अगर हमने ये स्टेप नंबर 5 सही किया है, तो फिर क्या होना चाहिए, the factor within the bracket should be same. ब्रैकेट के अंदर जो फैक्टर है वो सेम होना चाहिए. अब देखिए इधर ब्रैकेट के अंदर क्या है, there is 2x plus 1, and in the second bracket there is also 2x plus 1. So it means we have done correctly. 2x plus 1 within bracket is same. अब इस वाले factor, इसको हम factor कर लेंगे, factor out the common factor. अब ये common factor है दोनों में, इस वाली term और इस वाली term में 2x plus 1 common factor है, तो इसको हम common निकाल लेंगे और इस तरह लिख देंगे. ये एक्सप्रेशन है जो गिवन था, जिसको हमने फैक्टराइज करना है. दिस इज इक्वल टू ये 2x plus 1 कॉमन बाहर आ गया. अब इस वाली टर्म में से आपके पास क्या रह गया, x रह गया, उसको दूसरी ब्रैकेट में लिखा, और इस वाली टर्म में से हमारे पास क्या रह गया, 3, उसको हमने दूसरी ब्रैकेट में लिख दिया, और ये साइन जो है वो इसके अंदर आ जाएगा. तो इसके फैक्टर्स जो है वो ये बन गए. इस पॉइंट को आपने माइंड में रखना है, आगे चल के हम इसको देखेंगे कि ये क्यों हम इस तरह लिखते हैं. फर्स्ट स्टेप में जो नंबर आता है, उस नंबर के हमने फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं, और फैक्टर्स फाइंड आउट करने के बाद हमने उन फैक्टर्स में से 2 ऐसे फैक्टर्स फाइंड करने हैं जिनको मल्टीप्लाई करके आपके पास ये वाला नंबर आए, और उनको ऐड या सबट्रैक्ट करें तो आपके पास ये नंबर. अब देखिए इसमें हमने साइन लगाए, यहां पे दोनों साइन जो है वो पॉजिटिव है, 1 भी पॉजिटिव है और 6 भी पॉजिटिव है.
एक और एग्जांपल देखते हैं हम, चले इसी जो पीछे एग्जांपल हमने की है उसको 1 से लेके 7 स्टेप्स तक एक ही गो में सॉल्व करते हैं। ये 7 स्टेप्स हैं किसी भी एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करने के लिए। पिछली एग्जांपल हमारे पास थी 2xk + 7x + 3। हम क्या करते हैं, 2 और 3 को मल्टीप्लाई करके हमारे पास एक नंबर आता है। 2 और 3 को मल्टीप्लाई किया तो 6 आया। 6 के हमने फैक्टर्स ढूंढे पेयर की फॉर्म में, 1 × 6, 1 और 6 हैं और 2 और 3 जो हैं ये दो फैक्टर्स हैं। इन फैक्टर में से कौन से ऐसे दो फैक्टर्स हैं, ये वाला स्टेप, जिनको मल्टीप्लाई करने से आपके पास 6 आए और प्लस करने से आपके पास 7 आए, तो वो ये वाले फैक्टर्स हैं 1 और 6। तो हम मिडल टर्म को ब्रेक करेंगे, मिडल टर्म को ब्रेक करेंगे और 2x² + x + 6 + 3, पहली दो टर्म में से x कॉमन, 2x + 1 बैक रह गया, दूसरी दो टर्म में से 3 कॉमन, 2x + 1 विद इन ब्रैकेट रह गया। अब इन दोनों टर्म में से 2x + 1 इज कॉमन, वी हैव रिटन दिस इन वन ब्रैकेट एंड इन द सेकंड ब्रैकेट वी हैव रिटन लेफ्ट ओवर फ्रॉम द टू टर्म्स। इस टर्म में से 2x + 1 हमने चूंकि बाहर लिख दिया तो हमारे पास x बाकी रह गया और इधर से 3, तो ये हमारे फैक्टर्स बन गए इस वाले एक्सप्रेशन के। फैक्टर्स जो हैं वो ये हैं। मेथड क्या है, पहले स्टेप में इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई करना है, आपके पास एक नंबर आएगा, उसके सारे फैक्टर्स पहले हम फाइंड आउट कर लेंगे, उनमें से हम दो ऐसे फैक्टर्स देखेंगे जिनको मल्टीप्लाई करने से तो आपके पास यही वाला आंसर आए जो इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके आया था, और प्लस या माइनस करके आपके पास ये नंबर आना चाहिए 7। तो फिर मिडल टर्म को हम ब्रेक कर लेंगे, पहली और तीसरी टर्म को वैसे लिखेंगे, पहली दो टर्म और लास्ट टू टर्म को फैक्टराइज करके हम इस तरह इसकी फैक्टराइजेशन कंप्लीट कर लेंगे। तो आइए एक और एग्जांपल जो है वो देखते हैं, लेट्स सी वन मोर एग्जांपल। स्टेप यही है, ax² + bx + c टाइप का कोई एक्सप्रेशन। इस केस में देखें ये है 6x² + 5x - 6। फर्स्ट स्टेप क्या था कि वी विल मल्टीप्लाई a विद c, हियर a इज 6 एंड c इज -6, कीप दिस इन माइंड। सो व्हेन वी विल मल्टीप्लाई दीज टू नंबर्स वी विल गेट -36। नाउ देयर इज -36, या प्लस आएगा या माइनस आएगा जब आप a और c को मल्टीप्लाई करेंगे। इन इस एग्जांपल में जब हमने a और c को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास नेगेटिव -36 आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें पता है कि 36 के हमने फैक्टर्स जो है वो फाइंड आउट करने हैं। वी विल लिस्ट ऑल द फैक्टर्स ऑफ 36। 36 क्या होता है, 1 और 36, 36 को 1 पे डिवाइड करें तो 36 आता है, तो 1 इज अ फैक्टर ऑफ 36, 36 इज अ फैक्टर ऑफ 36, 36 को 2 पे डिवाइड करें तो आंसर 18 आता है, 2 इज अ फैक्टर ऑफ 36 एंड 18 इज अ फैक्टर ऑफ 36। When 36 is divided by 3, answer is 12. So 3 is a factor of 36, 12 is a factor of 36. Similarly, 4 and 9 and 6 and 6 are factors of 36. Now in the next step, we will find two factors such that when we add these two factors, we get B. And when we multiply these two factors, we get A, plus or minus. Ab is case mein chuke minus hai, toh humare paas ए दो फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करने से -36 आता है। तो इन फैक्टर्स में से देखें कौन से दो ऐसे नंबर्स हैं जिनको प्लस या माइनस करें तो आपके पास ये वाली टर्म आनी चाहिए, प्लस ये वाली 5 है। 1 और 36 को प्लस या माइनस करें तो 5 नहीं आता, 2 और 18 को प्लस या माइनस करें तो 5 नहीं आता, 3 और 12 को, 4 और 9 को प्लस या माइनस करें तो हमारे पास 5 आता है। 9 में से 4 को माइनस करें तो अब हमने साइन भी लगाने हैं, कौन सा साइन जो है वो नेगेटिव कौन सा पॉजिटिव होगा, तो ये दो नंबर्स बनेंगे। तो जब हम -4 और +9 लेंगे तो हमारे पास इन दो नंबर्स को ऐड करेंगे, आपको पता है जब सब ऐड करते हैं तो डिफरेंट साइंस के नंबर्स को ऐड करें तो नंबर्स को हम सबट्रैक्ट कर देते हैं और आंसर के साथ लार्जर का साइन, और इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो वी विल गेट 36 विच इज माइनस।
So, इसका मतलब है अब हम ये जो मिडल वाली टर्म है इसको ब्रेक करेंगे। अब देखें यहां पे हमने स्मॉलर का साइन नेगेटिव लिया है, लार्जर का पॉजिटिव। तो जब ये नेगेटिव होगा तो दो जो फैक्टर्स हैं उनमें से एक ने नेगेटिव होना है और एक ने पॉजिटिव होना है। अगर ये पॉजिटिव होगा तो फिर दोनों फैक्टर या तो पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे। वो क्यों होंगे, नेक्स्ट स्लाइड में इन एग्जाम्पल्स को जहन में रख के हम उसको डिस्कस करेंगे। तो मिडल टर्म को हम ब्रेक करेंगे, मिडल टर्म हमारे पास ये थी, तो 6x² - 4x + 9x - 6। नाउ इसमें से क्या कॉमन है, पहली दो टर्म में से हमने फैक्टर्स बनाने और लास्ट टू में से, इधर से 2x कॉमन है दोनों में से, वो नंबर जो इन दोनों को डिवाइड करता है और वो लार्जेस्ट हो, और x स्केयर है और इधर x है, तो 2x कॉमन। बाकी क्या रह गया, 6 को 2 पे डिवाइड किया, 3x स्केयर में से x बाहर आ गया, अंदर x रह गया। 4 को 2 पे डिवाइड किया, 2 रह गया। 4x को 2x पे डिवाइड किया तो -2 रह गया। यहाँ पे इधर से क्या कॉमन है, +3 कॉमन है। ये साइन यहाँ पे हम लगाएंगे, ये वाला साइन यहाँ पे आ जाएगा। इन दोनों नंबर्स को 3 एक लार्जेस्ट नंबर है जो डिवाइड करता है, तो 3 कॉमन आ गया, 3x - 2। अब देखिए ब्रैकेट में जो एक्सप्रेशन है वो सेम है दोनों में, तो हम इस वाले एक्सप्रेशन को कॉमन निकाल लेंगे और ये हमारी फैक्टराइजेशन हो जाएगी कंप्लीट। 3x - 2 पहले लिख देंगे और दूसरी ब्रैकेट में हम लिखेंगे 2x और +3। तो जब आपने खुद से क्वेश्चंस करने हैं तो फिर ये लिखने की जरूरत नहीं है। पहले स्टेप में आप एक साइड पे ये फैक्टर्स फाइंड आउट कर लेंगे, उसके फैक्टर्स लिख लेंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि कौन से दो फैक्टर्स आपने लेने हैं, और फिर ये सारे स्टेप्स जो हैं ये आप करके ये वाली आपकी फैक्टराइजेशन हो जाएगी। साइंस ऑफ द टू फैक्टर्स, देखिए पीछे हमने दो क्वेश्चंस किए हैं, उनमें से एक क्वेश्चन में ए और सी को मल्टीप्लाई करके हमारे पास पॉजिटिव ए आया था, एक क्वेश्चन में हमें जब ए और सी को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास नेगेटिव नंबर आया था। तो पहले केस में हमने दोनों साइंस पॉजिटिव लिए थे, दूसरे केस में हमने दोनों साइंस को डिफरेंट साइंस में लिया, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। तो ये क्या रूल क्या है साइन सेलेक्ट करने का, नोट दैट वी कैन यूज क्लूज फ्रॉम द साइंस टू डिटरमिन विच पेयर ऑफ फैक्टर्स टू यूज। जैसे अभी हमने फैक्टर्स के पेयर लिए थे तो उनमें कौन सा पेयर जो है वो हमने सिलेक्ट करना है। द रूल फॉर्मली लुक लाइक, अच्छा देखें ये वाला अगर एक्सप्रेशन हो तो फिर फर्स्ट रूल ये है कि इफ ए इज प्लस, ए क्या है, ए और सी को मल्टीप्लाई करके जो नंबर आता है दैट इज योर ए। इफ दिस नंबर इज प्लस देन फैक्टर्स विल बी ईदर बोथ प्लस और बोथ माइनस, या दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे। दोनों पॉजिटिव कब होंगे और दोनों नेगेटिव कब होंगे, देखें अगर बी ये वाला जो साइन है, बी का साइन पॉजिटिव है, अगर बी का साइन पॉजिटिव है तो फिर जो दो फैक्टर्स हैं उन दोनों का साइन पॉजिटिव होगा। इफ बी इज प्लस देन द फैक्टर्स आर बोथ प्लस, इफ बी इज माइनस देन फैक्टर्स आर बोथ माइनस। अगर बी का साइन नेगेटिव होगा तो फिर दोनों का साइन जो है वो नेगेटिव होगा। अभी हमने एक एग्जांपल की थी 1, उसमें क्या किया था, ए और सी को जब मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास +6 आ गया। जब +6 आया तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर ए प्लस है तो फिर दोनों फैक्टर या पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव होंगे। पॉजिटिव कब होने हैं, अगर बी का साइन पॉजिटिव है, अगर बी का साइन पॉजिटिव है तो इसके दोनों फैक्टर जो है वो पॉजिटिव होंगे। अगर बी का साइन नेगेटिव होगा तो फिर इसके दोनों फैक्टर जो है वो नेगेटिव होंगे। ये वाला ये हमने किया था, 6 आया, इसमें से हमने दो फैक्टर्स लिए जो दोनों को पॉजिटिव लिया। दोनों को पॉजिटिव क्यों लिया था, क्योंकि बी का साइन पॉजिटिव था। और फिर मिडल टर्म को हमने ब्रेक किया और फिर अगले आगे जो स्टेप्स हैं वो आप इसमें से कर लेंगे। द सेकंड रूल इज व्हेन ए इज माइनस, ए इज नेगेटिव, देन वन फैक्टर विल बी प्लस एंड अदर विल बी नेगेटिव माइनस। अगर ये ए और सी को मल्टीप्लाई करें और आपके पास ए नेगेटिव आ जाए, जैसे सेकंड एग्जांपल में था, तो दोनों फैक्टर्स में से एक नेगेटिव होगा और एक
पॉजिटिव होगा. नो विच वन विल बी नेगेटिव एंड विच वन विल बी पॉजिटिव. If B is plus, if the sign of B is plus, then larger of the two factor is plus. If B is negative, minus. अगर B का sign negative होगा तो larger of the two factor will be minus. अगर B positive है तो larger positive, smaller negative. अगर B negative है तो larger negative, smaller positive हो जाएगा. Different signs जो है वो आएंगे, जैसे हमने second example में किया था. In the second example, when we multiply A with C, we get a negative C, minus 36 आया. जब negative आ रहा है, A अगर negative है, तो इसका मतलब जो दो factor हैं, उनमें से एक plus होगा और एक minus होगा. अब plus कौन सा होना है और minus कौन सा होना है, ये sign हमने इसको देख के लगाना है, B का sign. अगर B का sign positive है, तो larger positive होगा और smaller negative होगा. अगर B का साइन नेगेटिव होगा तो फिर लार्जर नेगेटिव होगा और स्मॉलर पॉजिटिव होगा. तो अब इस केस में हमने ये डिसाइड किया था कि 4 और 9 जो है वो इसके साइंस हैं, इसके सॉरी फैक्टर्स हैं. तो फिर साइन कौन से लेने हैं, चूंकि ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो लार्जर जो है वो पॉजिटिव होगा और स्मॉलर नेगेटिव होगा, ये वाला. और फिर हम मिडिल टर्म को ब्रेक कर लेंगे और पहली दो टर्म और लास्ट टू टर्म में को फैक्टराइज करके विद इन ब्रैकेट हमारे पास कॉमन आ जाएगा, और जैसे हमने पहले किया था उसी तरह हम इस स्टेप को कर लेंगे. तो आज इस लेसन में आपने एक तो ये साइन रूल्स देखें और जो स्टेप्स हमने किए हैं इन स्टेप्स को समझने की कोशिश करें. नेक्स्ट लेसन में हम इस टॉपिक से रिलेटेड जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. शेड्यूल आपको पता है ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, तो नेक्स्ट ईद के बाद इंशाल्लाह इसको रेगुलर करेंगे. दिस इज माय प्रोफाइल, माय यूट्यूब चैनल इज द मैथमेटिक्स टीचर जाहिद हुसैन, व्हाट्सएप नंबर इज दिस एंड ईमेल एड्रेस इज दिस. मैथमेटिक्स इज प्रैक्टिस बिकॉज प्रैक्टिस मेक्स नॉलेज परफेक्ट. अल्लाह हाफिज़.